RIWATCH AROGYA Gehani Center for Nature Cure at RIWATCH Rowing District Headquarters Lower Dibang Valley on 10th April 2022 in presence of Deputy Chief Minister Honorable Sri Chaunamen Sir and Health Family Welfare Minister Sri Alolibangji, former Governor Chief Minister Mokut Mitiji, along with Namsai MLA Chao Chigno Namchum, MLA Roing Mochumitiji, Anini MLA Mopi Mihoji, Global Coordinator Seva International Shyam Parandeji. Also present on the occasion, Commissioner Planning Prashant Lokhandeji and RIWATCH Chairman Dr. Joram Begiji, along with DC Lower Dibang Valley Somaya Sorabji. Welcome to all on the program. दोस्तों, रिवाज क्या है, रिवाज के बारे में और जानना चाहते हैं तो इसका अलग से वीडियो में बना के रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां जाके रिवाज के बारे में और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। Honorable Deputy Chief Minister and Honorable Health and Family Welfare Minister और फॉर्मर गवर्नर चीफ मिनिस्टर मुकुट मिथि सर के सानिध्य में और अन्य विशिष्टगण की उपस्थिति में इस कार्यक्रम का शुरुआत किया जा रहा है। ये आरोग्य नेचर केयर सेंटर का उद्घाटन अभी फीता काटेंगे माननीय श्री डिप्टी चीफ मिनिस्टर चाउनामेन सर। दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। अगर मेरे चैनल को आप लोग पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए प्लीज़। Arogya Ram Gehani Center for Nature Cure is funded by Seva International, New Delhi. The late Ram Gehani, a philanthropist from USA. Basically, ये center क्या है? It is a well-being center and with 8 rooms, the center will provide basic facilities for the people suffering from mental stress, body pain, and various ailments and provide the Ayurvedic system of medicine. इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए सेवा इंटरनेशनल के थ्रू से बहुत दूर दूर से उनके वॉलंटियर्स, डॉक्टर्स, रिसर्च स्कॉलर्स, प्रोफेसर्स यहाँ उपस्थित हुए हैं रोइंग रिवाज खिंजिली में। और ये सौभाग्य है कि इन सब महारथी, इन विद्वानों का सानिध्य इस रिवाज सेंटर को मिला है। माननीय श्री डॉक्टर जोराम बेगी, चेयरमैन रिवाज, वो सबको वेलकम करते हुए उन्होंने क्या कहा है वेलकम एड्रेस में, आइए सुनते हैं। अरुणाचल प्रदेश, our global coordinator of Seva International, Shyam Parandeji, we have in the midst of
In the audience, we have Sridhar Talanki and Subha Lakshmi Talanki. We have Sri Rajiv Jannapurkar and Sujata Jannapurkar. Then we have Santosh Kadam, Dr. Santosh Kadam and Dr. Nikita Kadam. We have Praveen Gadre and also Satish Bhije amongst us. A number of distinguished invitees who are with us in this August moment for us in this afternoon. I, on behalf of RIWATCH and on my own behalf, extend my hearty welcome to all of you, especially our chief guest, who has taken very keen interest for the establishment of this institution, and that shows his interest coming all the way from Itanagar to attend this program. Similarly, our Honorable Minister Alo Liva, of course, it comes AROGYA Ayush, not only allopathic, but all this health sector comes under him. This AROGYA has been established with the help of Ram Gehani, a philanthropist who has funded, and of course, Seva International is the organization who will help us. Hopefully, with the support of everybody, especially of the state government, we shall be able to travel a long distance with this objective. I once again, with this word, welcome all of you to this auspicious function. Thank you very much. And now I would like to request our Executive Director, Sri Vijay Swamiji, to offer the medicinal plant to Honorable Minister Sri Alo Libanji, Health Minister. Now I would like to request और मीडिया फ्रेंड्स, रियली आज ये बहुत हम सब के लिए बहुत अच्छा मौका है रिवाज में। यहाँ आज का मेन मकसद है रिवर्स इज ऑलरेडी ओपन एंड एस्टैब्लिश हियर। आज का मकसद है जो आरोग्य, इसको जो नेचुरल पेटी में जैसे नेचुरल हेल्थ क्यूर बोलता है, इसमें रियली हमारा अरुणाचल प्रदेश में बहुत सा जनजातियाँ हैं। We have got different tribes in Arunachal Pradesh. Even every 13 kilometers, our dialect is different, our traditional custom is also different. ऐसा है this is. तो इसी सिस्टम में हम मिसमी में इडू में अपना जैसा ट्रीटमेंट करते हैं वो अपना सिस्टम अलग होता है। आदि में होता है हीलिंग सिस्टम, और इवन सब ट्राइब का अलग अलग हीलिंग सिस्टम है। तो किसका ठीक है? सब का सही है। इवन साइंटिस्ट का भी ठीक है, जो अभी जो एलोपैथिक का भी ठीक है, आयुष का भी ठीक है, क्योंकि वो आपका थिंकिंग के ऊपर में है। आप किससे डिपेंड करता है, आप किसको विश्वास करता है, वही है फर्स्ट आपका। क्योंकि जो अच्छा सा मेडिकल में, जैसा दिल्ली में जाओ, मुंबई में जाओ, इवन अमेरिका में जाने से भी वो तो लॉन्ग लास्टिंग क्यों नहीं करेगा। आदमी टू डेथ होना ही होना है एक ना एक दिन। फिर भी जब तक हम 80 ईयर्स का अंदर में जैसा हम लोग ये करते हैं, निर्बल करता है, वही है हम लोग का ट्रीटमेंट। इसमें फिर भी जो आयुष सिस्टम ऑफ ट्रीटमेंट है, इसमें देयर इज नो साइड इफेक्ट। आयुष सिस्टम में जो ट्रीटमेंट लेता है इसमें साइड इफेक्ट नहीं होता है, और उसमें परमानेंट क्योर भी हो जाता है। यही है इसका कारण। तो इसलिए रिवर्स हमारा चेयरमैन साहब ने बताया है, यहाँ का मैं दिस इज माय फर्स्ट विजिट इन दिस इंस्टीट्यूशन।
इससे पहले में रिवाज का टीम को कहीं में मिला है इनका जो ये में रिसर्च का फॉर्म में, जैसे हमारा ट्रेडिशनल कस्टम कल्चर को कैसा इन लोग आगे बढ़ रहा है और कैसा उसको हम लोग प्रिजर्व करेगा और कैसा वो हम यहाँ में ये शुरू किया है, वो सब में हम एक बार मिला था। तो अभी साहब ने भी बताया, रियली इसको देख के सबका बात में सही लग रहा है, क्योंकि सिर्फ हमारा ह्यूमैनिटी का नहीं है, आदमी का नहीं है, नेचर का भी हम लोग देखना चाहिए। वही कारण है यहाँ में प्लांटेशन बहुत कर रहे हैं, मेडिसिनल प्लांटेशन। आप जानते हैं अरुणाचल प्रदेश ये हिमालय रेंज का एक प्रदेश है। तो जैसे रामायण में लक्ष्मण को कैसा ठीक किया है मरने के बाद भी, वो स्पेशल्स भी हमारे यहाँ में है, वो है टू फाइंड आउट इट, उसको हम जानना चाहिए, निकालना चाहिए रियली। तो इसी तरह हमारे यहाँ का अलग अलग गांव में, अलग अलग बस्ती में अलग अलग लोग कैसे पौधे का पत्ता को, जड़ को निकाल के हम कैसा अपना ट्रीटमेंट कर रहा है सदियों से, और कोई मेडिसिन को हम लोग समझता भी जानता भी नहीं है हमारे यहाँ का। तो इसलिए उसको हमारे लोग को जानने के लिए या रिवाज से और हम बाहर से जो जानने वाला है, जो पसंद सकता है और जो हमको बता पाएगा, वो सब यहाँ के रिसर्च करने का बहुत जरूरी है। क्योंकि नहीं तो बहुत सा मेडिसिनल प्लांट है एक्सटिंक्ट होने वाला है, इवन बहुत सा मेडिसिनल प्लांट एक्सटिंक्ट होने वाला है। हम क्योंकि 4000 5000 एबव सी लेवल्स में हम लोग जाके देखता है, कुछ हम लोग जानने वाला को भी बहुत एक्सट्रैक्ट होके बाहर में ले जाता है। इवन आउटसाइड टूरिस्ट इन्नू भी लेके भी जा रहा है। तो उसको हम कैसे कंट्रोल करना है और उसको कैसे हम आगे में जाके हमारे यहाँ का गाँव का इकोनॉमी को कैसे आगे बढ़ेगा, उसको हम कैसे उसी से टेक्निक देके, ट्रेनिंग देके उसको बागान के रूप में, उसको गार्डन का रूप में भी हम लोग कैसा उसको चेंज किया जाएगा, वो भी हम लोग शुरू करना चाहिए। तो इसके लिए ऐसा सिस्टम हम लोग जानना पड़ेगा। तो रियली ये रिवाज हमारा अरुणाचल प्रदेश में एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन उभरने वाला है, क्योंकि सारा दुनिया का लोग इसको जान जाएगा। क्योंकि दुनिया में इस चीज से बायोडाइवर्सिटी वाला स्टेट नहीं है, फर्स्ट हमारे यहाँ में है। तो इस इंस्टीट्यूशन में हम लोग बहुत सा बात में इंटरेस्ट होगा, कितना पेड़ पौधा प्लांटेशन है, कितना स्पीसीज है, यहाँ में हमारा इंटरेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए सिर्फ यहाँ नहीं रहते, हमारे जितना भी ट्वांग से लेकर लोंगडिंग तो हमारा जितना रेंज है, क्या क्या ये एरिया है, उसी मुताबिक क्या क्या प्लान है, उसको आप जैसे भी फाइंड आउट करने से ठीक है। और यहाँ सिर्फ हम नहीं सीखने से भी, बाहर से भी हम लोग लेके जो जानकारी लेके हम ये करना चाहिए। तो रियली हमारा अरुणाचल प्रदेश में ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल डिप्टी मिनिस्टर का अंडर में जितना भी स्टेट के लिए काम करना चाहता है, अभी असल से सही ढंग से हम लोग काम कर रहे हैं। आई अप्रिशिएट योर कंपनी, आपने रियल सेवा का काम कर रहे हैं। आप लास्ट कोरोना जो 2 years एंड अबाउट 3 years, अराउंड 3 years जैसा कोरोना काल हमको बहुत तकलीफ दिया है, इसमें भी आप सबने योगदान किया है। लेकिन अरुणाचल प्रदेश में हम देखा है, आप जो आपने मिशन किया है, हिल का लोग थोड़ा एनर्जी भी है, ये भी है, तो आपने मिशन रियली ये फैक्ट है। अरुणाचल प्रदेश में हम देखा है तो हमारा 15 पॉपुलेशन से कोरोना में हम ये 296% गुजर गया है। लेकिन वो कोमोर्बिडिटीज का है, डायरेक्ट कोरोना से नहीं गुजरा है, क्योंकि कोरोना नहीं होने से वो मरना तो था, वो कोमोर्बिडिटीज से था, लेकिन 296 ओनली। और लास्ट जो कोरोना जो मैं टेस्ट किया है, उसमें हमारे हमें ऑक्सीजन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो बहुत से दिया है, लेकिन हमारे यहाँ में ऑक्सीजन यूज करने वाला मतलब पेशेंट कमती था, 1% जैसा भी नहीं था, क्योंकि हमारा अरुणाचल में नेचुरली ऑक्सीजन अवेलेबल है, ऐसा था। इसलिए इसी इन्वायरमेंट का कारण से हमारे यहाँ में कोरोना भी इतना इफेक्ट नहीं हुआ है, कोरोना से भी हम लोग निपट लिया है। तो वो फिर भी आप सबका योगदान है, आप सबका सपोर्ट है। तो कार्यक्रम में आगे भाग लेते हुए माननीय डिप्टी चीफ मिनिस्टर invite big companies like Reliance, Patanjali, Adnani, others to invest in the contract
farming and buyback policies. माननीय DCM साहब ने कहा, we have land but economically utilization is very less. आर्थिक रूप से जमीन का उपयोग नहीं हो पा रहा है जिससे राज्य को लाभ हो सके. Such naturopathy health center need to be open in other parts of the states. लगभग सभी डिस्ट्रिक्ट में इस प्रकार का नेचुरोपैथी हेल्थ सेंटर हो, इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टिसिपेशंस हो. अरुणाचल प्रदेश is ranked the richest biodiversity hotspot in the world. Therefore, he said, we have to protect our culture from the effect of the modernization. डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा, गवर्नमेंट इज विथ रिवाच and its journey of preserving the indigenous culture and traditions. गवर्नमेंट अपना भी एक डिपार्टमेंट है जिसको डिपार्टमेंट ऑफ इंडिजिनियस कल्चर एंड ट्रेडिशन हैव इंक्रीज द फंड एलोकेशंस टू 42 करोड़ फॉर एनहेंसिंग इट्स एक्टिविटीज. इस प्रकार माननीय श्री DCM साहब ने क्या कहा और आगे सुनिए. अपने दिल का बात, मन की बात कहने के लिए मैंने हाल ही में विजयनगर गया था, तो एंकरिंग में बार बार सबको बोलता है कि आपका मन की बात बोलो, मन की बात बोलो. तो कितने को मन की बात बुलाया पता नहीं वहां में विजयनगर में. तो आज भी मैं आया हूँ, कुछ बातें शेयर करूंगा आप लोगों से. उन दोनों आया था नमसाई में मुझे खोज के, तो मुझे फोन किया. मैंने बोला कि घर में रोको, मैं आता हूँ अभी. फिर बाद में बोला आप लोग यहाँ आ जाओ, मैं एक मंदिर में बैठा हूँ, यहीं बात करेंगे. तो मंदिर आ गया, तो बोला 15 तारीख को होगा. तो मौला मैं बोला 15 तारीख को तो मेरा ऐसा ऐसा प्रोग्राम. नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल हमारा अरुणाचल. प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल.